तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, ये CO2 एयर गन्स है। ये है जॉन वेन 1911 एंड ये है कोल्ट की 1911। ये इसकी ब्लैक मैगजीन है और ये देख सकते हैं यहाँ पे इसकी ग्रेसी मैगजीन है। सबसे अच्छी चीज़ जो मैंने नोटिस की, इनकी मैगजीन दोस्तों इंटरचेंजेबल है। मतलब इसकी मैगजीन आप इसमें डाल सकते हैं एंड इसकी जो मैगजीन है इसमें भी डल जाएगी। तो मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, तो अब इसमें मैंने जॉन वेन की मैगज़ीन डाली है, ये देखिए, एंड बहुत अच्छे से चल जाती है मैगज़ीन। तो इसकी लुक बिल्कुल चेंज होगी। अगर आप चेंज करना चाहते हैं या डबल मैगज़ीन्स बाय करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं। इसमें अच्छे से वर्क करती हैं, ये बढ़िया चीज़ है। एंड अब इसकी लुक देखिए आप, सिल्वर एंड ब्लैक बहुत अच्छी लगती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।